नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। और इस वक्त हम मौजूद हैं फारबिसगंज में। थोड़ी ही देर में यहाँ पे अभी मोदी जी ने संबोधित किया और क्या नाम है, यहाँ पे जो तमाम दर्शक हैं, जो चाहने वाले हैं, जो मोदी जी के चाहने वाले हैं, उनसे हम जानते हैं। आइए हम पूछते हैं, क्या नाम है आपका? लीजा देवी। क्या कहना चाह रही हैं, क्या समस्या है? अररिया ओमनगर घर है, बिनटोला। हम लोग के 15-20 को के पैसा नहीं आया है, कोई पैसा नहीं आया है। हम लोग के खुद के महागरीब है, लेकिन कुछ के लाभ नहीं। हम लोग के जमीन में झमेला है। वो तो जमीन का मुद्दा है। इस बार सरकार किसका बनाने जा रहे हैं आप लोग बिहार में? नीतीश कुमार के मोदी के बनाएंगे और किसी के नहीं बनाएंगे। नीतीश कुमार बनेगा, उसी को कुछ देंगे। देगा चाहे नहीं देगा, मगर नीतीश कुमार को वोट देंगे। हम लोग नीतीश कुमार देखता है, किसको वोट देंगे? किसी का वोट नहीं, नीतीश का वोट देंगे। शासन का सरकार चाहिए। हाँ, हम लोग के नीतीश कुमार मोदी सरकार चाहिए। चाहे कुछ मिले या ना मिले, लेकिन वोट नीतीश कुमार को ही देंगे। मोदी जी को देखते हुए नीतीश को ही देंगे। मोदी जी हमारे लिए बहुत कुछ किए हैं, 10 साल से करते आ रहे हैं। फारबिसगंज में हमारे क्या नाम है आपका? प्रमोद कुमार यादव। यहाँ पे जो आए हैं, मोदी जी ने संबोधित किया सबको, कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा इस लगा। बार किसकी सरकार? इंडिया गठबंधन सरकार। लेकिन विपक्ष बार बार दावे ठोक रहा है कि हम जीत रहे हैं। और जो तेजस्वी यादव जी हैं, वो काफी सारे योजना निकाल रहे हैं, कह रहे हैं घर घर नौकरी दिया जाएगा, माई बहन योजना दिया जाएगा। इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं? अरे कुछ नहीं, विपक्ष पर से हम लोगों का विश्वास उठ चुका है। हम लोग इंडिया गठबंधन के ही वोट देंगे। इंडिया गठबंधन विकास किया है और अविरल धारा। इंडिया गठबंधन या एनडीए गठबंधन? एनडीए, भारतीय जनता पार्टी का जो गठबंधन है वह विकास किया और विकास करेंगे, हम लोगों को विश्वास है। राहुल गांधी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और बार बार कहते हैं कि वोट चोरी हो रहा है। इसके बारे में क्या कहेंगे? अरे उसके पास में कोई मुद्दा नहीं है, बस वो ऐसे ही बोलेंगे, लेकिन जनता सब कुछ समझ रही है। क्या नाम है आपका? हर्षवर्धन लोढ़ा फुलका बाजार से आया हूँ मैं। और ये जो राहुल गांधी जी वोट चोरी का जो मुद्दा बार बार उठा रहे हैं, ये बिल्कुल ही बेबुनियादी मुद्दा है। और उनको ये साफ नजर आ गया है कि हम एनडीए गठबंधन के सामने नहीं टिक सकते, तो वो बेबुनियादी मुद्दों को उछाल कर जनता का ध्यान बार बार भटका रही है। लेकिन बिहार की जनता विकास को तवज्जो देती है और उन्होंने जो विकास की लहर वाही है, उसके आगे बिहार नतमस्तक है। और इस बार भी बिहार जंगल राज को मुंह तोड़ जवाब देगी और सुशासन को पुनः स्थापित कर माननीय नीतीश कुमार जी को पुनः सत्ता पर आरूढ़ करेगी। माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी और घर से एनडीए सरकार जिंदाबाद जिंदाबाद। धन्यवाद। क्या नाम है आपका? मेरा नाम बेचन राय हुआ। मैं बूथ अध्यक्ष हूँ बीजेपी का। और मैं बहुत दिन से ही, जब से मेरा 18 साल उम्र पड़ा है, तब से मैं बीजेपी का वोट करता हूँ। और मैं माननीय प्रधानमंत्री से आग्रह करता हूँ, जो अभी आए थे उनसे आग्रह करता हूँ कि यह एयरपोर्ट चालू होना चाहिए। यह बहुत ही खुशी का दिन है जो चालू हो जाता है। पूर्णिया में तो एयरपोर्ट चालू हो गया है, तो अब टाइम लगेगा ना, धीरे धीरे। तो कल मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी जी आए हुए थे, तो फारबिसगंज का बात रखा कि ये भी एयरपोर्ट चालू होगा, बहुत जल्दी चालू होगा। स्वीकृति मिल चुका है और इसके बाद जो है पुनः इसको कारोबार चालू किया जाएगा। इस बार बिहार में किसकी सरकार? मोदी सरकार। मोदी सरकार। लेकिन विपक्ष तो दावे ठोक रहा है कि हम जीत रहे हैं। देखिए, दावे करते करते एक सीट भी नहीं है। बोलने के लिए तो बोलता है, बोलने दीजिए। इस बार 160 से 170 सीट बीजेपी का आ रहा है। क्या नाम है सर आपका? शुभम कुमार। शुभम कुमार। एक मिनट चाची, क्या नाम है? शुभम कुमार। शिवम जी, आज जो आप आए हैं, मोदी जी का आज संबोधन हुआ है, रैली हुआ है, जो भी है, यहाँ पे काफी संख्या में लोग आए हैं। इस बार किसकी सरकार? इस बार तो यहाँ से एनडीए की सरकार है। हमारे सीमांचल से 6 के 6 सीट एनडीए के लिए विपक्ष में जारी है। किस मुद्दों पे वोट करेंगे आप? यहाँ विकास के मुद्दा के लिए वोट कर रहे हैं। विपक्ष तो कह रहा है कि कुछ भी काम नहीं हुआ है बिहार में। विपक्ष हवा में है। अच्छा, विपक्ष हवा में, विपक्ष कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि विपक्ष को यहाँ पे सीट नहीं मिल रही है, तो विपक्ष कुछ ना कुछ तो करके मोटिवेट करेंगे जनता को। तेजस्वी जी कह रहे हैं कि 10,000 दिया है एनडीए ने, हम 30-30 हजार रुपए देंगे। इसमें वो कहाँ से ला के देंगे? हर घर नौकरी देंगे। हर घर नौकरी वो ला के कहाँ से देंगे? आखिर बिहार की जो बजट है, बिहार के बजट से जो बाहर जाएंगे, तो फिर कहाँ से लगेंगे? वो तो चारा चोर के वाला पैसा ला के देंगे। यदि हमारे पास करोड़ों रुपया की सौगात है और हम आपको 200 करोड़ रुपया की सौगात दे रहे हैं, तो कहाँ से ला के देंगे? 100 करोड़ रुपया की
मेरे पास यदि क्षमता है तो हम 200 करोड़ रुपया कहाँ से ला के देंगे? मैं नरपतगंज विधानसभा जी से, क्या नाम है आपका? मेरा नाम डॉक्टर शशिभूषण यादव है। मैं नरपतगंज विधानसभा से उम्मीदवार भी था इस बार, लेकिन मेरा नॉमिनेशन को जातीय टारगेट करते हुए नरपतगंज विधानसभा का आरओ ने रद्द करवाया है। ये इस बार सरकार किसकी? वो नहीं, पहले चुनाव आयोग पे बड़ी सवाल है। मैं किसी की नागरिकता, किसी को वोट डालने का अधिकार और चुनाव लड़ने का अधिकार खत्म नहीं कर सकता है। चुनाव आयोग ने बहुत बड़ी गलती किया है। ये बहुत जातीय टारगेट, वो तो जांच का विषय है, लेकिन हम ये कह रहे हैं इस बार किसकी सरकार? पहले तो चुनाव आयोग को घेरेंगे, क्योंकि चुनाव आयोग वो जांच का विषय है। आइए एक मिनट, ये एक मिनट भैया एक मिनट। क्या नाम है भैया आपका? विजय कुमार कुमार। मोदी जी का बहुत ही बड़ा तस्वीर लेके आप घूम रहे हैं। हम जो है ना विकास पर वोट देंगे अब की बार। ऊपर मोदी और नीचा चिराग पासवान मुख्यमंत्री होना चाहिए। अब की बार जो नीतीश कुमार हो गया अगली बार चिराग को मौका देना चाहिए। बिहार से शिक्षित है, पढ़े लिखे हैं, नौजवान भी है, युवा चेहरा, युवा को मौका मिलना चाहिए। युवा को मौका मिलना चाहिए। हम लोग चिराग पासवान को मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं। ऊपर मोदी और नीचा चिराग, मुख्यमंत्री के रूप में चिराग को देखना चाहते हैं। चिराग पासवान जिंदाबाद। और जो तेजस्वी यादव कहता है, एक मिनट, तेजस्वी यादव जो कहता है 10,000 दिया हम 30,000 देंगे, वो कहाँ से? बिहार का बजट है 3 करोड़, वो 900 करोड़ कहाँ से देगा? फिर चारा चोरी करेगा। फिर वो जुमला है, सिर्फ जुमला है, सिर्फ वो जुमला है। और नौकरी के नाम पे जब मिलेगा वही जमीन बेच करके सारा जनता को 30,000 रुपया दे देगा। उसमें कोई पढ़ने वाला नहीं है। तेजस्वी यादव का चक्कर में एक तो बाप चोर, वैसे भी यादव को 65 साल में बुद्धि होता है, ठीक है। जब बुद्धि खुलता है तब तो लालू यादव जेल चले गया, जब जेल से आया तब किडनी फेल हो गया। क्या नाम है आपका? आप बता रहे हैं आप उत्तर प्रदेश से आए हैं, और क्या नाम है, मोदी जी को देखने के लिए आए हैं क्या? मैं यशस्वी प्रधानमंत्री जी को देखने के लिए आया। मैं उत्तर प्रदेश से आया हूँ। मैं अपने उत्तर प्रदेश की जो हमारी शासन और प्रशासन और रोजगार शिक्षा के रूप में जिस तरीके से है उस तरीके से बिहार में कुछ हद तक तो ठीक है, लेकिन ऐसो बार एक बार प्रधानमंत्री को फिर चांस देना चाहिए। माननीय जो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी भी आ रहे हैं बिहार, तो बिहार भी आ रहे हैं, 9 तारीख को आ रहे हैं। फिर उनको संबोधित, आप लोग देखिए किस तरीके से शासन प्रशासन को दुरुस्त करते हैं। माननीय अगर प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री दोनों मिलकर दोनों काम आप भी चाहते हैं कि बिहार में भी योगी मॉडल लाया जाए? बिहार में योगी मॉडल है। अगर बिहार में अगर 3 महीने के लिए प्रधान योगी जी को दे दिया जाए शासन, तो समझ लीजिए कि 5 साल का काम हो जाएगा। ठीक है, इतना मैं बता देना चाहता हूँ। उत्तर प्रदेश की कहानी जो है, वहाँ शासन प्रशासन इतना दुरुस्त है और शिक्षा व्यवस्था इतना दुरुस्त है कि वहाँ की मतलब युवा लोग जी बुलडोजर बाबा से ज्यादा फेमस हो गए हैं। बुलडोजर उनका काम ही ऐसा है, क्योंकि वह 5 मिनट के अंदर वो रिप्लाई दे देते हैं। इधर आपका वीडियो बना, 5 मिनट के अंदर वो रिप्लाई देते हैं। किसी गरीब को कोई सता नहीं पाता। इस बार आप किसकी सरकार देख रहे हैं यहाँ पे बिहार में? बिहार में भाजपा का सरकार एकदम पूर्ण से देख रहा हूँ, और भाजपा फिर आएगी। भाजपा में होगा, घर घर भाजपा, घर घर। धन्यवाद आपका। क्या नाम है सर आपका? मेरा नाम मनोज कुमार विश्वास हुआ। से आए हैं? हम जोकीहाट से आए हैं। जोकीहाट से बड़ी दूर से आए हैं? उधर का मंडल अध्यक्ष भी बीजेपी से। तो इस बार किसकी सरकार देख रहे हैं बिहार की सरकार है। अच्छा, किस मुद्दे पे वोट करेंगे? हम सब मुद्दा, अभी हम लोग महिलाओं को 10,000 रुपए दिए, तो हमने कभी नहीं सोचा। जीविका दीदी को तो 10,000 रुपए मिला, विपक्ष बार बार कह रहा है कि वापस ले लिया जाएगा। ये जो जुमलेबाजी है, क्यों वापस नहीं लिया जाएगा? वो बिजनेस है, उसको 2 लाख और दिया जाएंगे। अच्छा, तो ये वापस लिया नहीं जाएगा। तो ये मतलब सब भ्रम में फैलाया जा रहा है। फैलाया जा रहा है। जैसे वो कह रहे हैं हम हर घर में एक नौकरी देंगे, कहाँ से लाएंगे? इटली से। और कह रहे 30,000 रुपए भी देंगे। वो कहाँ से लाएंगे? जो कि राहुल गांधी ले जाकर इटली में रखे हैं, वही से लाएंगे क्या? राहुल गांधी जी बार बार कह रहे हैं कि वोट चोरी हो रहा है। वोट चोरी तो मुद्दा उसके पास बचा नहीं है। वोट चोरी कहाँ से हो रहे हैं? एकदम ईवीएम में हो रहे हैं, सबके समक्ष हो रहे हैं। पब्लिक चाह रहा है, कोई वोट चोरी नहीं हो रहा। पब्लिक चाह रहे हैं कि इंडिया की ही सरकार बने, और मोदी जी योगी जी जब से आए हैं इसमें हम लोग संतुष्ट है, कोई दिक्कत नहीं। युवाओं को खास करके कहीं कुछ नहीं, अगर 12 बजे रात में भी निकल जाता है युवा तो उसको दिक्कत नहीं होती, कहीं मेरा बाइक छीन लेगा, ऐसा नहीं होता है। एक हमारे साथ एक चाची जी हैं। चाची क्या नाम है आपका? अमला तभी वोट देगा हम लोग नीतीश कुमार को। अच्छा, नीतीश कुमार को किस लिए दीजिएगा चाची वोट? लोग कहते हैं नीतीश कुमार कुछ नहीं किया। ना, बहुत कुछ किया, बिरदा दिया ना। विपक्ष तो तेजस्वी यादव बार बार कहते हैं कुछ नहीं किया। हमरा सब लाठी लागे लिए भेंट करे ला। अच्छा, लाठी लागे लिए 10,000 नहीं
मिले हमरा आर के तो नहीं मिल लो तैयो वोट देवे नीतीश कुमार के। हाँ देवे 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 अच्छा। देवे देवे की वोट देवे की आप कौन सी तेजस्वी यादव बोले छे कि हमें जितबे तो 30-30 हजार रुपए देवे। ककरो न एकदम लड़न मोदी नीतीश लड़न मोदी नीतीश बाबू जकरा वृद्धा मिले छै ओकरा ना मिले छै टका हमरा ओकरे देवे वोट। अच्छा कई बार फिर नीतीश कुमार। हाँ आपने सुना जितने भी यहाँ के जो जनता है जो प्रधानमंत्री यशस्वी प्रधानमंत्री जी को सुनने के लिए आए थे सभी का कहना है कि फिर इस बार नीतीश कुमार और काफ़ी जन सैलाब यहाँ पे उमड़ा हुआ है। लोग बहुत ज़्यादा हर्ष और उल्लास से एक लोगों के अंदर एक उत्साह है प्रधानमंत्री को देखने के लिए। और कुछ लोग और भी हमारे साथ कुछ और महिलाएं। क्या नाम है आंटी जी आपका? मेरा नाम तो सुमित्रा जी सुमित्रा रविदास जी कहाँ से आई हैं आप? हम बंगाल से। अच्छा बंगाल से यहाँ आई हैं। देखिए बहुत बड़ी बात है बंगाल से आई हैं मोदी जी को देखने के लिए। क्या आपने जो मोदी जी का भाषण सुना कैसा लगा आपको? भाषण तो पूरा नहीं सुना जी थोड़ा सुना जी। अच्छा मोदी का हम वोट देता है। अच्छा वोट दीजिएगा मोदी जी को। हम मोदी के तो इस बार बंगाल से ही वोट इस बार किसकी सरकार? किसकी सरकार मोदी का ही होगा। अच्छा नहीं नीतीश कुमार जी हैं। यहाँ के तो नीतीश कुमार अच्छा उधर के हम मोदी के ही देते हैं। तो क्या नाम है महिलाओं को सुरक्षा मिल रही है बिहार में? मिल रहे हैं। अच्छा मिल रहे हैं ना महिला आगा रही है कैसे। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आपने सुना जो महिलाएं हैं जो पुरुष हैं जो युवा हैं सबका कहना है कि नीतीश कुमार जी को इस बार फिर से सीएम बनाएं। हमारी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि खबर की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।